हेलो, गुड मॉर्निंग गाइस। आप लोग कैसे हैं? मैं समझता हूँ आप लोग अच्छे होंगे और आप लोग मुझे सपोर्ट करें, मेरे वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, फॉलो करें और आगे से आगे शेयर करें कि मैं भी आगे बढ़ सकूँ। आपका भाई राजकुमार। आप सबका सहयोग का मुझे बहुत ज़रूरत है, तो मुझे उम्मीद है कि आप लोग मेरा सपोर्ट ज़रूर करेंगे, मुझे भी आगे बढ़ने के लिए मौका देंगे, क्योंकि मैं एक छोटा यूज़र हूँ, मेरा अभी कोई नाम नहीं है। लेकिन अगर आप लोग चाहेंगे तो हमें भी उठाकर ऊपर पहुँचा सकते हैं। तो मैं उम्मीद यही करूँगा कि आप लोग मुझे सपोर्ट करें ज़्यादा से ज़्यादा। आप सबको मेरा नमस्कार।